दिन छोटा पप्पी शेप्स के पार्क में खेल रहा था। वहां लाल गोला, पीला त्रिकोण और हरा चौकोर सब कूद रहे थे। तभी उसे एक नीला वर्ग मिला। नीला वर्ग बोला, मैं समुद्र और आसमान जैसा नीला हूं। पप्पी खुश होकर बोला, आज मेरा फेवरेट रंग नीला। और दोनों मिलकर नीली नीली दुनिया में नाचने लगे।